हेलो व्यूअर्स, अ वेरी वार्म वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल न्यूज इनसाइट्स। आई एम प्राची प्रियदर्शनी एंड आई विल बी डिकोडिंग अ पर्टिकुलर डेज एग्जाम सेंट्रिक न्यूज फॉर यू ऑल। सो नाउ हु विल बी माय टारगेट ऑडियंस? ऑफ कोर्स ऑल दोज हु वांट टू अपीयर फॉर एनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, सिंस करंट अफेयर्स आर एन इनएविटेबल पार्ट ऑफ एनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, सो यू कैनॉट गो विदाउट देम। So I'll be helping you in this, and of course for all those who want to increase their general knowledge and keep up with the news of the day. So let's start with the video. The first news for the day is India and France will take part in a joint combat exercise. Now whenever you are having any news like this, so you also need to know that these are about the bilateral relations of the country as well as the military exercise of course, and you also need to know that aise past mein kya aur bhi exercises hui hain us country ke saath, ye kyun important hai, kyun liya ja raha hai, okay? So basically whenever you get a news you have to prepare it holistically, completely, not just the headlines and not just the 2-3 points, okay? Like in this news I will explain you. India and France will carry out a 5-day mega exercise near Jodhpur, that's in Rajasthan, beginning January 2021. तो इसमें क्या important है? एक तो place, of course, Jodhpur. अच्छा, अभी क्यों ये important है? Because as you all know that हमारा deal हुआ है France के साथ for all the Rafale jets that will touch India by 2022, I guess, 2022 end में. और अभी हमारे 8 हमने induct किए हैं, okay? So this is very important. Okay, the Rafale jets of the two countries will engage in complex maneuvers to enhance operational coordination. The exercise named Desert Knight 21 is taking place at a time when the Indian Air Force has been keeping all its frontline bases across the country in a high state of operational readiness in view of the Sino-India border row in eastern Ladakh. France and India have been engaging in Garuda exercise for the past several years to boost operational cooperation. And the main point also is that we will see Rafales making their debut in the Republic Day parade, that is 26th of January. Okay, so military exercises are one of the favorite questions of paper, jo bhi set karte hain, unka ek favorite questions hota hai, military exercise. So there are many taking place, like abhi to ye Indian Air Force ki hai, sometimes Indian Navy also and Army also, they engage in joint exercises, okay, to improve the bilateral relations and also to share the technologies and everything. So you need to keep a track of news like this. Jaise France ka abhi to ye current mein hai, but kya koi pehle bhi aise exercises hui hai? To yes, that is Garuda exercise, okay, that India has been keeping up with France. I hope it is clear. You can note down all the important points, whatever you feel like from this slide. I'll move to the next slide. The next news for the day is GI tag for Gucci mushroom, that is from Jammu and Kashmir. So basically this is also related to your environment news, okay? Like Gucci mushroom ke liye, what is it basically? क्या है ये? Tree है, plant है, shrubs है, what is it about? और ये क्यों GI tag के लिए compete कर रहा है? ऐसी क्या speciality है? Okay, so I have summed it up all this for you. What is Gucci mushroom? A species of fungus belonging to the family of Moschellaceae, usually found in early spring. They are pale yellow in color with large ridges and pits on their cap. They are raised on a large white stem, and are locally known as Thuntu. This is also important, okay? They might give you the name Thuntu and then enumerate the points. So, aapko wo dekhna padega, theek hai? Ab detail kaise aap loge ki ek to ye kya hai? So, we just read that it is a species of fungus. And then, inko kaisa soil pasand hai, kaisa environment pasand hai, ye kahan kahan aur hote hain, okay? And inke benefits kya hain? So, you see, these prefer soil with limestone base and grow in acid soils. They germinate in low temperate soils
एंड यूजुअली अपियर आफ्टर फायर्स. तो जो जंगल फायर्स होते हैं ना, उसके बाद व्हेन दे आर कूल्ड डाउन, तो जो डिकेड स्टेम्स होते हैं, लॉग्स होते हैं, और यू नो द डिकेड लीव्स जहां पर होते हैं वहां पर ये अपने आप ग्रो करते हैं. दे आर रेफर टू एज मे मशरूम्स इन नॉर्दर्न अमेरिका. द टाइम ऑफ फ्रूटिंग ऑफ द मशरूम्स वेरीज लोकली फ्रॉम फेब्रुअरी टू जुलाई. इन कैनेडा दे अपियर ओनली आफ्टर जून. सी इट इज रिटन. अच्छा, अगर गुशी मशरूम जम्मू एंड कश्मीर में होता है, तो क्या इंडिया के और भी स्टेट्स हैं जहां पर ये पाया जाता है? यस इट इज. दे ग्रो इन द कॉनिफर फॉरेस्ट ऑफ उत्तरांचल, हिमाचल प्रदेश एंड जम्मू एंड कश्मीर. इट टेक्स मंथ्स फॉर द विलेजर्स टू कलेक्ट दीज मशरूम्स, ड्राई देम एंड ब्रिंग देम टू द मार्केट. द गुशी मशरूम्स ग्रो इन क्लस्टर्स ऑन लॉग्स ऑफ डिकेइंग वुड, ह्यूमस सॉइल एंड लीव्स. दे मे नॉट ग्रो इन द सेम स्पॉट इन द नेक्स्ट सीजन. दिस मेक्स द प्रोसेस ऑफ कलेक्शन मोर टीडियस. ड्यू टू दीज रीजन्स द गुशी मशरूम्स आर हाईली एक्सपेंसिव. नाउ यू गॉट द रीजन वाई दे आर एक्सपेंसिव, बिकॉज एक तो उसको कमर्शियली ग्रो नहीं किया जा सकता. ओके, ऐसा नहीं है जैसे ट्यूलिप के गार्डन्स होते हैं, तो वहां पर क्या होता है, एक पैच ऑफ लैंड होता है एंड दे आर द ट्यूलिप्स आर कल्टिवेटेड फॉर कमर्शियल पर्पज एंड द सॉइल एंड एवरीथिंग, द एनवायरमेंट, इट इज मेड स्पेशली फॉर दैट पर्पज. ओके, जैसे जैसे कश्मीर में सैफरन होता है, तो सैफरन क्या है, इट इज अ स्पेशली ग्रोन, जो उसके फ्लावर्स होते हैं, इट इज द स्टेम, द पॉलन ग्रेन्स ऑफ दैट फ्लावर, नो. सो जो उसके स्टेम्स होते हैं, जो फ्लावर्स होते हैं, वो स्पेशली ग्रो किए जाते हैं वहां पर. बट गुशी मशरूम्स के साथ ऐसा नहीं है. तो गुशी मशरूम्स जो होते हैं, दे आर दे कैनॉट बी कल्टिवेटेड कमर्शियली. ओके, एंड दैट्स वाई दे आर हाईली एक्सपेंसिव. और ऐसा भी नहीं है कि अगर आपको एक एक साल में एक स्पॉट पे मिला, तो आप नेक्स्ट सीजन में फिर से जाकर वहीं से कलेक्ट कर लो. सी, दे मे नॉट ग्रो इन द सेम स्पॉट द नेक्स्ट सीजन ऑल्सो. ओके, तो इसीलिए इसको कलेक्ट करना और वो करना बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है. कलेक्ट करना और मार्केट तक लाना, उसको बचा के रखना, तो दैट इज वेरी एक्सपेंसिव. नाउ व्हाई डू वी नीड देम, इसका इंपॉर्टेंस क्यों है? गुशी मशरूम्स आर रिच इन विटामिन, पोटेशियम एंड कॉपर एंड वाइटामिन डी. दे आर ऑल्सो रिच इन एंटी ऑक्सीडेंट्स दैट प्रिवेंट हेल्थ इश्यूज सच एज हार्ट डिसीजेस एंड डायबिटीज. ओके, I hope the news is clear. The saffron, as I told you, they are stigma and stylus like threads, जो कि flowers में, एक particular flowers में पाए जाते हैं. Okay? So now moving on to the next slide. Now since GI टैग मिला है, तो यू शुड ऑल्सो नो वॉट इज अ GI टैग, और ये क्यों दिया जाता है, क्यों ये इंपॉर्टेंट है. सो बाय द डेफिनेशन, अ ज्योग्राफिकल इंडिकेशन दैट इज GI इज अ साइन यूज ऑन प्रोडक्ट्स दैट हैव अ स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल ओरिजिन एंड पजेस क्वालिटीज और अ रेप्यूटेशन दैट आर ड्यू टू दैट ओरिजिन. मीन्स की GI टैग एक स्पेशली यू कैन से हॉलमार्क है, एक ट्रेडमार्क है कि हाँ ये प्रोडक्ट जो है इस स्टेट का है या इस जगह का है. अब उससे फायदा क्या होता है, उससे फायदा ये होता है कि वो जो प्रोड्यूसर्स हैं उस पर्टिकुलर स्टेट के या उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के, उनको एक्सपोर्ट में अर्निंग में फायदा मिलता है, बिकॉज इट इज देयर ट्रेडमार्क. सो दे कैन यू नो फिक्स द प्राइस एंड प्रमोट इट इन टूरिज्म, कल्चर, हेरिटेज एंड इट ऑल्सो गिव्स आइडेंटिटी टू दैट पर्टिकुलर स्टेट. तो अभी ये इट कैन कम एज अ क्वेश्चन ऑल्सो कि कर्नाटका की विच स्टेट ऑफ इंडिया हैज द हाइएस्ट नंबर ऑफ GI टैग्स. सो इट इज कर्नाटका एंड इट हैज 47 प्रोडक्ट्स दैट आर इशूड GI टैग्स एंड फॉलोड बाय तमिलनाडु विच हैज 39 प्रोडक्ट्स. ओके, सो दिस इज द बेसिक अबाउट द GI टैग विच यू शुड नो. आई होप इट इज क्लियर दिस फार. So the next slide. Okay. So the next slide is UK invites PM Modi for G7 summit. अब अगर कभी भी इस तरह की न्यूज आती है, तो लाइक इसमें एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की बात करी है, G7 summit. Okay.
तो यू ऑल्सो हैव टू नोट डाउन अबाउट दैट ऑर्गेनाइजेशन कि उसके कौन कौन मेंबर्स हैं, फाउंडिंग ईयर कौन सा था, उसमें क्या क्या डिस्प्यूट्स रहे हैं वो, और आजकल के सिनारियों के लिए वो क्यों इम्पॉर्टेंट है. ऑल राइट, जैसे G7 समिट है, कभी SAARC समिट होगा, वट एवर इट इज, तो यू जस्ट नॉट हैव टू डिपेंड ऑन द न्यूज बट ऑल्सो डू अ लिटिल बिट ऑफ रिसर्च फॉर योर सेल्फ कि उसका बेस बेसिकली. ऑल राइट, सो दैट एग्जामिनर कैसे भी क्वेश्चन फ्रेम करे, यू कैन गिव द आंसर. सो लेट्स गेट स्टार्टेड फॉर दिस लाइन. द यूनाइटेड किंगडम हैज इन्वाइटेड प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी टू अटेंड द G7 समिट शेड्यूल टू बी हेल्ड इन जून. अच्छा, G7 के तो मेंबर कंट्रीज हैं, एज यू कैन सी दे आर कैनेडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान, यूके एंड द यूएस. देन व्हाई इज इंडिया कॉल्ड? बिकॉज हुएवर प्रिसाइड्स द मीटिंग, वेन एवर एन इंटरनेशनल समिट और द लोकल मीटिंग, दे ऑल्सो नीड टू टेल ना टेल अदर कंट्रीज और अदर पीपल अबाउट देयर वर्किंग स्टाइल्स या क्या उनके प्लान्स हैं. सो हाउ विल दे टेल देम? सो दैट इज वाई दे इन्वाइट. सो हु एवर इज प्रिसाइडिंग, इट हैज द पावर टू इन्वाइट द कंट्रीज. सो दिस टाइम यूके इज प्रिसाइडिंग ओवर दिस G7 समिट, सो इट हैज इन्वाइटेड इंडिया. G7 मीट विल बी हेल्ड इन कॉर्नवॉल, द प्लेस इज इंपॉर्टेंट, From from June 11 till 13 of 2021. And what all other countries are invited? Apart from India, Australia and South Korea are also invited to participate in the proceedings of the summit as guest countries. Okay, they are not the member of this G7 summit, but they are being invited as guest countries. Now, cooperation, this is a little bit of important point. It will also help you to frame your answer. Cooperation between the UK and India is significant because India is the non-permanent member of Security Council and has been trying to make its position permanent. Okay, I hope it is being clear to you. अभी क्या है, इंडिया as you all know कि काफी टाइम से अपना पोजिशन जो है सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट करना चाह रहा है, लेकिन some and this time the you I'm sorry and this time UK will preside over the permanent council, so it can favor India to get a seat there. Okay, aur agar aap log news follow kar rahe hain lately, if you have been following the news, so you all know that India had invited UK PM Boris Johnson for its Republic Day parade, but of course he cancelled it. That's another part because of that कोविड सर्ज इन देयर कंट्री. बट इंडिया ने फिर क्यों इन्वाइट किया? बिकॉज इसीलिए, क्योंकि इंडिया नेवर वॉन्ट्स टू लीव एनी स्टोन अनटर्न, ताकि वो अपना परमानेंट सीट इंश्योर कर सके. एंड ऑफकोर्स बायलेटरल रिलेशंस के लिए यू हैव टू एक्सटेंड अ लिटिल बिट ऑफ सपोर्ट एंड लिटिल बिट ऑफ हॉस्पिटैलिटी. ओके, सो कोऑपरेशन बिटवीन यूके एंड इंडिया इज सिग्निफिकेंट बिकॉज इंडिया इज अ नॉन परमानेंट मेंबर एट द यूएन सिक्योरिटी काउंसिल. United Kingdom will take over the presidency in February. Now, what is G7? Founded in 1975, G7 is an intergovernmental organization consisting of Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK and the US. Earlier known as G8, when Russia joined it in 1997. Now, why was Russia expelled? It was expelled because the group returned to being called G7 after Russia was expelled as a member in 2014 following its aggressive actions, including annexation of the Crimea region of Ukraine. So now you see about the bilateral relations. UK was the first P5 member to support a permanent UNSC seat for India and the first G7 member to invite India to a G7 summit in 2005. So I hope it is clear. And what are the five permanent members of Security Council? They are China, France, Russia, UK and US. Okay. So now moving on to the next slide. So what are DRDO Rakshita? Okay, a little bit of advice for you all here also. जब भी किसी ऑर्गेनाइजेशन का नाम आता है, जैसे इसमें आया DRDO या समटाइम्स यू कैन गेट इसरो या फिर
यू कैन से ग्रीन ट्रिब्यूनल दैट इज रिलेटेड टू योर एनवायरमेंट, तो यू शुड ऑलवेज नो ऑफ कोर्स द फुल फॉर्म, वो कब उसका फाउंडेशन हुआ, कब जो है कहाँ उसका हेडक्वार्टर्स है, एंड वॉट इट करेंटली डज, ओके, एंड अंडर विच मिनिस्ट्री इट इज फंक्शनिंग. यहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं. एज आई कीप मेकिंग माई वीडियोज आई विल कीप टेलिंग यू अबाउट इट, ओके. सो आई हैव ऑल्सो मेड दिस फॉर यू रिगार्डिंग DRDO. सो वॉट इज DRDO रक्षिता? ऑन January 18, 2021, द इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूक्लियर मेडिसिन एंड अलाइड साइंसेज ऑपरेटिंग अंडर DRDO हैज हैंडेड ओवर 21 बाइक एम्बुलेंसेज कॉल्ड रक्षिता टू द CRPF. ओके, द एम्बुलेंसेज हैव बीन क्रिएटेड ऑन रॉयल एनफील्ड क्लासिक मोटरसाइकिल्स. दिस इज इंपॉर्टेंट. एंड नाउ वॉट इज DRDO? फाउंडेड इन 1958, द डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन इज एन एजेंसी अंडर द डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट इन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, charged with the military's research and development programs. And what it does, DRDO develops defense technologies, systems, products that are required for Indian armed forces. And it is headquartered at Delhi. अब इसमें से क्वेश्चन कैसे बन सकता है? एक तो मिनिस्ट्री का बन सकता है, अंडर विच मिनिस्ट्री इट फंक्शंस, तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस. एंड सेकेंडली दे कैन गिव यू लाइक DRDO, एंड दे कैन गिव यू फोर फंक्शंस लाइक इट हेल्प्स इन डेवलपमेंट ऑफ डिफेंस टेक्नोलॉजीज, इट डिवाइसेस सिस्टम्स, या इट इट ऑल्सो यू नो दे कैन से इट ऑल्सो कंडक्ट्स बायलेटरल एक्सरसाइज, सॉरी यस बायलेटरल एक्सरसाइजेस बिटवीन टू नेशंस, एंड ऑल्सो दैट विल बी फॉल्स, एंड सो लाइक दैट यू नीड टू नो. ओके, सो आई थिंक दैट इज ऑल फॉर टुडे. प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल. एंड आई वुड ऑल्सो लाइक टू नो दैट हाउ कैन आई इम्प्रूव एंड वॉट ऑल थिंग्स यू विल लाइक टू नो मोर अबाउट द डेज एनालिसिस. ओके, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.